नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। मैं आशा करता हूँ आप लोग बिल्कुल ही बढ़िया होंगे, स्वस्थ एंड मस्त होंगे। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, हुंडई की i10 ग्रांड है, पेट्रोल वेरिएंट। इसमें प्रॉब्लम है कि चेक लाइट आ रही है और गाड़ी स्टार्ट करने पर मिसिंग चल रही है। तो चलिए हम इसको चेक करते हैं। और आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए मैं इसको स्कैनर लगा के देखता हूँ मतलब प्रॉब्लम क्या बता रही है। हाँ, तो आप देख सकते हैं ये गाड़ी हम स्टार्ट कर रहे हैं और ये स्टार्ट हो गई गाड़ी। आरपीएम काटा भी देख सकते हैं आप, अप डाउन हो रहा है ऊपर नीचे, जो कि ये नहीं होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए। ये काफ़ी ज़्यादा देख सकते हैं कितनी ज़्यादा मिसिंग है। तो ये प्रॉब्लम हम सोल्व करेंगे। और साथ में यहाँ पे देख सकते हैं चेक लाइट भी आ रही है, चेक इंजन की। और गाड़ी थोड़ी टाइम बाद ऑटोमेटिक बंद हो जा रही है। बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन दे रही है अंदर, मिसिंग इतना ज़्यादा है, आपको इंजन में भी दिखा दूँ मैं। देखिए बंद हो गई, फिर से स्टार्ट कर लेते हैं। देख लीजिए कितना मिसिंग है, देखिए ये देखिए एकदम स्टील रहता ही नहीं है। इंजन बिल्कुल वाइब्रेशन दे रहा है और इंजन मिसिंग चल रहा है, जैसे लग रहा है कोई करंट का कॉइल बंद हो। तो हम स्कैनर लगा के चेक करेंगे। प्लग वलग हमने चेक किया, ऐसा कुछ प्लग में प्रॉब्लम नहीं लगा है। तो हम वायरिंग चेक करेंगे इसमें। और आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल के नए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए मैं स्कैनर लगाता हूँ, फिर इसमें फोल्ड कोड जो भी आता है वो आपको दिखाऊँगा। तो चलिए मैं स्कैनर से चेक करता हूँ उसको। देख सकते हैं चेक लाइट स्टेबल ही है। अब हम स्कैनर यूज करेंगे। ये स्कैनर है हमारा एक्स टूल का PS70 Pro। हाँ, तो हमने OBD कनेक्ट कर लिया है, इग्निशन ऑन कर लिया है, देख सकते हैं हुंडई में। यहाँ पे ओके करना है। 2015 मॉडल, 1.2 MPFI, ऑटोमेटिक स्कैन। इंजन कंट्रोल ECM फेलवर में आया है अभी। और भी देखते हैं। इंजन कंट्रोल ECM फेलवर में जो वाइब्रेशन हो रही है, मिसिंग चल रही है, इसकी वजह से आ रहा है। ट्रांसमिशन कोड नॉर्मल, DTC इमोलाइजर नॉर्मल, एयर कॉन, मोटर ड्राइविंग, पावर स्टीयरिंग, स्मार्ट की यूनिट। इंजन का फेलवर आया है, ये पहले हम इसको क्लियर कर लेंगे एक बार फिर से। फिर देखेंगे कितना हमें रिजल्ट मिल रहा है स्कैनर से। स्कैन करने के बाद चला गया, वापस डायग्नोस करेंगे। रीड ट्रबल कोड, नो ट्रबल कोड, क्लियर। ओके, इग्निशन बंद करेंगे, स्टार्ट करेंगे गाड़ी। तो देख सकते हैं चेक लाइट तो चली गई, बट वाइब्रेशन की जो हमारा RPM ऊपर नीचे हो रहा है, ये प्रॉब्लम नहीं गया। अब हम इसमें वायरिंग चेक करेंगे। इसमें हम कैम शाफ्ट का सिग्नल जो होता है वो उसकी वायरिंग चेक करेंगे। हमें वहाँ तक प्रॉब्लम लग रही है, हालांकि स्कैनर में अभी कुछ वो बता नहीं रहा है, फिर भी हम इसको मैनुअली चेक करेंगे। देख सकते हैं चेक लाइट नहीं है, फिर भी काटा RPM मीटर अप डाउन हो रहा है। फिर से एक बार ट्रबल कोड करते हैं। हाँ देखिए आया, कैम शाफ्ट पोजीशन सेंसर एडजस्ट आ गया है एक्टिव में। हाँ, तो देख सकते हैं आप, बिल्कुल ही हमें वायर ये मिल चुका है। काफ़ी ढूंढने के बाद वायरिंग के लूम खोलें, जिसमें यहाँ पे वायर ये मिला है हमें कैम शाफ्ट पोजीशन सेंसर का, जो कि ये घिस कर कटा हुआ हो। एक मिनट, देख सकते हैं ये यहाँ पे ये ब्रेक हो गया है वायर। अब हम इसे जॉइंट करेंगे, फिर चेक करेंगे। प्रॉब्लम जहाँ तक होगा तो ये सोल्व हो जाएगा। यहाँ से 2-3 वायर है इसमें कटे हुए हैं, जिसके वजह से यहाँ प्रॉब्लम दे रहा था। ये कैम शाफ्ट सेंसर का वायर है।
तो चलिए मैं इसको जोड़ के फिर देखता हूँ कि कितना हमें रिज़ल्ट मिला है। और आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। चलिए मैं इसको कंप्लीट करता हूँ, फिर स्कैनिंग लगाऊंगा, फिर देखेंगे अपने कि किस चीज़ का प्रॉब्लम अभी एक्टिव में दिखा रहा है, या प्रॉब्लम हमारा जहाँ तक हो सके वो सॉल्व हो गया। चलिए मैं इसको जॉइंट करके फिर बताऊँगा आपको। हाँ, तो फाइनली आप देख सकते हैं गाड़ी हमारी कंप्लीट हो चुकी है, बिल्कुल भी कहीं से इंजन मिसिंग फायर नहीं है, और ये स्टेबल हो गया अभी इंजन। और आपको मैं आरपीएम का जो कांटा है मीटर में वो भी दिखा दूँ। देख सकते हैं ये 900 के आसपास आके रुका हुआ है, तो कंप्लीट है। पहले तो आप वीडियो में देख ही सकते हैं पूरा कांटा जो है ऊपर नीचे हो रहा था, गाड़ी चल भी नहीं रही थी, वाइब्रेशन इतना ज़्यादा अंदर था कि आप बैठ भी नहीं पाए, पिकअप ले नहीं रही थी, थोड़ा भी ताकत करने पे गाड़ी तुरंत बंद हो जाती। तो ये सब प्रॉब्लम हमारा कैमशाफ्ट सेंसर के वायर की वजह से हुआ था, जो कि वायर ब्रेक हो गए थे। आपको वायर में मैं दिखा दूँ, यहाँ पर तो कंप्लीट हमने यहाँ पर फिटिंग कर दिया है वायरिंग करके, तो गाड़ी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तो आप ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा, और अच्छा लगा तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। धन्यवाद।